इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं फ्रिज की साउंड प्रॉब्लम्स। कई बार ऐसा होता है कि फ्रिज की स्विच ऑन करने पर फ्रिज को स्टार्ट होते ही ये धड़ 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 करके एक वाइब्रेट करता है और फ्रिज स्टार्ट होता है। इस तरीके से अगर आपके फ्रिज में साउंड आ रहे हैं तो आपको आपके फ्रिज के पीछे के साइड जाने हैं और चेक करने हैं। तो ऐसे में वो जो साउंड होता है वो कंप्रेसर के अंदर से ही आ रहा होता है। ऐसे फॉल्ट ठीक नहीं होते हैं, तो इसके लिए आपको पूरे आपके फ्रिज में कंप्रेसर चेंज कराने की ज़रूरत पड़ेगा। तो जब तक आप अपने फ्रिज को यूज़ कर पा रहे हैं यूज़ कर लें, और उसके बाद अगर आपको लगे कि इसको रिपेयर कराना है तो कंप्रेसर चेंज कराने के बाद आपके फ्रिज में जो धड़धड़ा कर आवाज़ आता है, वाइब्रेट करता है फ्रिज, आपके बहुत ज़्यादा अजीब से साउंड इस फ्रिज के कंप्रेसर के अंदर से आता है। ऐसे प्रॉब्लम कंप्रेसर को चेंज करने के बाद ही सॉल्व हो सकते हैं। इस वीडियो से जानकारी मिला हो तो वीडियो को लाइक शेयर करेंगे। फिर से मिलते हैं कोई नई वीडियो में नई जानकारी लेकर।